I am hoping ke both the people on Instagram and the people here we have in the class will be here. So we have students of mine. एक एक करके बात करेंगे. जिन बच्चों का मेरे को पेपर पास हुआ है उनसे मैं बात कर रहा हूँ. और एक सेकंड देखो, मैं तुम्हें कैमरा चालू करके दिखा देता हूँ यहाँ पे. एज यू गाइस कैन सी, यहाँ पे अपने लैपटॉप में मैं दिखा देता हूँ. ये देखो, तो यहाँ पे हेमंत है हमारे साथ. तो हेमंत, तेरा चौथी बार निकला है ना पेपर? यस सर। फोर्थ टाइम तेरा निकला है, ठीक है. तो and then we have Abhishek also joining. We have Ritik also. Ritik will be joining us. तो जिन जिन बच्चों का पेपर निकला है मैंने उनको बुलाया है यहाँ पे आज, ताकि वो लोग अपनी इनसाइट्स तुम्हारे साथ शेयर कर सके कि यार क्या चीजें थी जो उनके फेवर में काम करी, क्या चीजें थी जो उनके अगेंस्ट में काम की, और कैसे ये जो बार बार पेपर मेरे निकाल लेते हैं. तो हेमंत, क्या कहना चाहेगा? चौथी बार पेपर निकाला है, मतलब व्हाट आर योर थॉट्स ऑन दिस यार, ये बता. Hello everyone. First of all, myself Hemant. Sorry for the background and also the disturbance. I'm traveling a little bit. So as for my stuff, I have cleared the exam for the fourth time. But what I would like to recommend is just go through the basics in the starting. Don't lose your motivation or its consistency. Keep trying how much ever you are getting down. Even in my first two attempts, I haven't cleared the exam. After joining sir, in the first attempt also, I didn't clear the exam. So I was improved, but all. So it's a close call for the clearing the exam in my first attempt after joining the classes. तो ज्वाइन करने से सेकंड अटेम्प्ट में मेरा क्लियर हुआ. दैट टाइम आई वाज वर्किंग नॉट वर्किंग इन एनी ऑर्गेनाइजेशन. आई जस्ट गॉट लॉट ऑफ गैप. Like I resigned from a company BMW and now I rejoined the company. In the meanwhile, I have a gap. And then at that moment, I got conference out from my SSB, got demotivated completely, restarted everything in a fresh way. So cleared it at a time. उसके बाद मैंने फिर से पढ़ लिया. सर ने मुझे तरीका बताया और जो जो तरीका मैं बताया मुझे. एंड उसके बाद आई हैव बीन कनेक्टिंग टू सर पर्सनली. लाइक आई शिफ्टेड टू दिल्ली, started working in physics वाला as a HR, and I was seeing sir directly every day, day to day. तो इससे पहले भी मेरा पेपर क्लियर हुआ. तो it's my fourth time. Every time I used to go for SSB, what happens is like I used to expect the result and I have to get recommended. But what I would say is like give your best, leave the rest. That's what I believe and think in. Because if you think about the process and keep worrying about it, you'll not get anything. Whatever you're giving, you have to give your best. इसके बाद छोड़ दे बस, आराम से रिलैक्स कर. That's it. एसएसबी का कौन सा अटेम्प्ट है? नाइन्थ अटेम्प्ट है ना? और Fine, sir. नाइन्थ अटेम्प्ट ऑफ एसएसबी यू आर हैविंग. अपार्ट फ्रॉम दैट तेरा इस बार FCAT और CDS दोनों का है सर. Last time I was unable to clear the FCAT because I marked more negatives. So this time I have CDS and FCAT 2 SSBs lined by FCAT AFSB, CDSE IMA. So I have 2 SSBs. Apart from this, I also have CDS, sorry, NCC OTA. So total 3 SSBs in lineup. So hope I'll make one among these 3. Still, sir, I'll be going with the words which you have told me. राइट. तो ये मेरे पीछे पीछे आ गया था आंध्रा से इधर नोएडा ऑफिस में. और ये एक ऐसा बच्चा है अपना, गाली भी सबसे ज्यादा यही खाता है मेरे से. सबसे ज्यादा गाली खाने वाला बच्चा, सबसे ज्यादा डांट खाने वाला बच्चा. स्टिल अ वेरी वेरी परसिस्टेंट गाय, आई मस्ट से, कि मेहनत करता है, मेहनती है. जय हिंद सबको यार, सब जगह देख रहा हूँ मैं, तुम लोगों को भी देख रहा हूँ. सबसे ज्यादा मेहनत करता है. he was with me, he has been my colleague also in the office. he has been the student who initial first बैच का बच्चा है, ये दूसरे बैच का बच्चा है. he joined me in the batch 2. 2 साल हो गए हेमंत हमें साथ में, 2-2.5 साल हो गया है ना? 3, sir. 3 साल, 3 years we have been By together. this November 3. हाँ, मैं बोल रहा हूँ 3 साल से तू मेरे से टच में है ना, 3 साल हो गया. और 3 साल Yes, में ये अभी ही इज नाउ वर्किंग विद BMW इंडिया. तो BMW में काम करता है अभी. एंड पैसे कमा रहा है अच्छा खासा, इसका पैकेज वैकेज बढ़िया है. और स्टिल ही इज गोइंग एमिंग फॉर ज्वाइनिंग द फोर्सेस. तो कुछ सीखो यार, खाली नहीं बैठना है. तैयारी वैयारी करनी है तो साथ में ही करनी है. ऐसा नहीं है कि पेपर नहीं निकाला जा सकता, जॉब के साथ भी पेपर निकाला जा सकता है. जो भी बच्चे मेरे को सुन रहे हैं, जॉब के साथ एग्जाम बहुत आसानी से निकाला जा सकता है, ठीक है. मेरे हिसाब से तो कोई चैलेंज आएगा नहीं. जिन जो बच्चे ऐसे बोलते हैं ना कि यार मेरी जॉब है, हमसे तो ना हो पाएगा जी,
तो यार दिस इज जस्ट एन एक्सक्यूज। और मेरे हिसाब से तो कोई दिक्कत तुम्हें होनी नहीं चाहिए। तेरे बस एक चीज पूछूंगा आखिरी, पेपर तो तेरा निकल गया यहाँ पे। वी हैव कपिल ऑल्सो, ऋतिक भी है अपने साथ। आया ऋतिक? ऋतिक आ गया क्या? आई थिंक अभी आया नहीं। यस सर। ठीक है, आ गया आ आ गया। गया सर, आ गया। ठीक है। तो मुझे बस एक चीज बता हेमंत, तेरे से बस एक चीज बताऊंगा कि तेरा चौथी बार पेपर निकला है, तो व्हाट वर्कड इन योर फेवर, ये बता। क्या चीज ऐसी थी जो तूने हर बार फॉलो करी हो, जो इन बच्चों को तू सिखाना चाहेगा ताकि इनके पेपर बार बार निकले, फिर ये वो उस जोन में चले जाएं कि यार एसएसबी की टेंशन नहीं, कि एसएसबी तो आएगा ही आएगा। क्या ऐसी चीज थी, वो बता। म्यूट पे है, Pardon, sir. Could you please come again? Signal got disrupted. हाँ हाँ, बोल बोल। Sir, मैं you're saying something. My signal got disconnected. Could you please repeat it again? हाँ, मैं ये बोल रहा हूँ कि क्या ऐसी चीज थी, व्हाट वाज द थिंग दैट यू थॉट कि वो तेरे फेवर में हर बार काम की, तूने 4 बार पेपर पास किया, क्या ऐसी चीज थी जो हर बार तेरे फेवर में काम करी? चाहे वो मेरी क्लासेस अटेंड करना हो, या जो मैंने नोट्स दिए, जो गाइडेंस दी, या जो तुमको पेला गया मेरे द्वारा, क्या चीज थी जो फेवर में काम की, जिससे तेरे पेपर बार बार निकल रहे हैं और तू एसएसबी देता जा रहा है, मतलब सिलेक्शन के पास आता जा रहा है। इनफैक्ट यानी कि सिलेक्शन नहीं हो रहा, दैट इज अ डिफरेंट स्टोरी ऑल टुगेदर, बट यू आर ग्रोइंग, यू आर लर्निंग, और तू ऑलरेडी एम्प्लॉयड है, तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं है कि तेरा नहीं होगा तो जीवन खत्म हो जाएगा। वो क्या ऐसी चीज है जो तू इन बच्चों को बताना चाहेगा कि पेपर निकल जाएगा हर बार? क्या माइंडसेट क्या था तेरा, ये बता। First thing, you must have good motivation and also good environment around you. For that, at starting, I joined Sir classes by seeing the sessions, whatever he do with the officers. This is the first thing which attracted me towards the classes, which made me motivate and also not to lose my motivation. It kept continuing, and I also kept learning from the officers and also from Sir what all he does. The thing is, even when he is in office, he used to connect sessions with each and everyone. This is the thing which I like most because he tried to attract students by making teachers to give their valuable points. Like he is the platform who connects teachers and retired officers together to give their experience and also the points how they felt. For example, if you are aiming for something, you must be imagining that how you will be in that uniform. These words are told by Sir. So I did that. Before that also I did, I agree. But after saying this, I have thought in a practical way. Just imagining is a point, doing is another point. Sir have shown me many things practically. Not only that, after getting into PW, at starting I got initial basic pay scale 18,000. I would say you honestly 18,000 when I'm in Delhi. It's very hard to stay. Sir has said me to stay in his home, but still I said like I'm thankful for that, sir. But I really want to be independent, so I managed it with that. And ongoing, I stayed. I got a good hike in that, and on that I have came back to my home. I gave gifts to my mother, and also I shared it with her. This have taught me the discipline and also how to adjust my things, and also made me to आवाज नहीं आ रही। ना ऑडिबल, नॉट ऑडिबल, ऑडिबल, हाँ अब सही है। yeah, yeah. Sorry, sir. Call. So I have learned about life firstly. Before coming to Delhi, I was like fine and okay as normal aspirants. How do they think of being not clear about life? I was continuing like that. But when I came to Delhi, I really got to know about the life because I started earning and I started living with 18,000, which I got for 6 months. So it is really hard for me ये from तो बता Agra दे, to Delhi, paying my expenses. ये तो बता Sir, दे कि तू ये तो बता दे कि तूने वो 5 लाख का पैकेज की कैसे वॉट लगाई थी एसएसबी का बोल के, ऑफिस में 5 लाख के जॉब लगवाया था मैंने इसका। आई हेल्प actually, हिम yeah, one ये more ऑफिस point, का guys. जॉब। Sir has recommended me. Sir has recommended me for the founder's office in PW, where I can work with Alak Pandey directly. So then I said to them, sir, no sir, I have my SSP, इसके बाद join करूँगा. तो sir ने मुझे डांट डाला. होता है ऐसा. तो मतलब 5 लाख I का was like, पैकेज, 5 लाख के पैकेज से सीधे गिरे, यानी 5 लाख के हिसाब से महीने का कितना हो गया? 50,000, 5, 12, 40,000, 45,000 होता है भाई का सीधा 38 to 40 sir. 18,000 में आ गए। और 18,000 का 18,000 रुपये कमाता था, और 18,000 रुपये जिम जिम में दे के आ गया था ट्रेनर को, फिर गाली खाया मेरे से।
सर आई नीड पर्सनल ट्रेनर। मैंने कहा पर्सनल ट्रेनर की क्या जरूरत है तुमको? anyhow he is a good guy, he is a good chap, very one of my favorite students। ऐसे बहुत सारे अपने बच्चे हैं जो मेहनत करते हैं, and I really do like support people। मैं उन बच्चों को हमेशा मोटिवेट और प्रोत्साहित करता हूँ जो मेहनत करते हैं। ही इज द ओनली वन हु इज टेकिंग केयर ऑफ अ मदर। कि मम्मी का ध्यान रखता है अपनी का, बड़ा बच्चा है घर का और जिम्मेदार बच्चा है, तो सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी इज ऑलरेडी देयर। मैंने यही देखा था कि सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ही हैज अ गो गेटर एटीट्यूड इन लाइफ कि यार करना है तो करना है, साला कुछ भी हो जाए करके दिखाएंगे। मेहनती है। ऑफिस में भी मैंने इसको देखा है, आई हैव सीन हिज वर्क एथिक एज वेल इन माय ऑफिस, वी वर कलीग्स। तो रात भर लगा रहता था। हाँ पर ही इज वेरी ऑल्सो ही इज, अच्छी बात है हेमंत के बारे में है कि ही इज वेरी गुड एट मेकिंग कनेक्शंस। he is very good at people stuff, making friends with people। तो that thing will also help him in SSB। और 9 SSB हो चुके हैं, और ऐसा नहीं है, मेरे ऐसे भी बंदे हैं जो 25वें SSB में जाके सेलेक्ट हुए। so your attitude matters whether you get selected today or you get selected after a year, but till the time you have attempts। यहाँ पे जो भी बच्चे हैं सुन लो, एक बार गिरोगे 2 बार गिरोगे घंटा फर्क नहीं पड़ता, पर एंड में जीतना जरूरी है। ठीक है। यहाँ पे भी है मोर अचीवर्स इन आवर क्लास, अपने और भी बच्चे हैं। ठीक है हेमंत, थैंक यू यार। कर अपना जर्नी कंटिन्यू कर, तू Sure, बैठ sir. गया कहीं पे। वी विल कैच अप ऑन द कॉल बाद में, है ना? चल Sure, भाई, sir. ऑल द Last बेस्ट। point, everyone, just follow the words which sir told, and don't take his words in a wrong way. Like he'll scold you for sure in the way how you get hurted, but for surely, I'm saying at the ending you'll be feeling happy for clearing your stuff. That's it, yeah. Thank you, everyone. Thanks, sir. Bye, sir. Take care. चल भाई, जय हिंद। उसका कहने का मतलब ये था कि बहुत बार तुम्हें मेरे से डांट भी पड़ सकती है, और वो डांट तुम्हारे भले के लिए होगी। आई डू नॉट वांटेड टू बी पर्सनल। मैं किसी से कोई पर्सनल खुन्नस नहीं है। ये जो नीली टी शर्ट वाला लड़का बैठा हुआ है, इनफैक्ट मेरे घर पे ही है, शिवांशु। और ये सबसे ज्यादा गाली खा रहा है आजकल। तो जब मैं किसी को डांट रहा हूँ, या तुम लोगों को कहीं चमका दिया किसी बात पे कि तुमने कोई मेरी बात नहीं मानी है, यू डिसओबेड मी इन समथिंग, या तुमने कोई ऐसा काम किया जो मुझे पसंद नहीं आया, मुझे लग रहा है कि तुम्हारा रिजल्ट खराब हो सकता है, तुम्हारा भविष्य खराब हो सकता है, बिकॉज तुम लोगों की और एज में और मेरी एज में अंतर है। मेरी तो शादी भी हो गई, मैं सेटल भी हो गया परमानेंटली लाइफ में। ठीक है। पर तुम्हें अभी देखनी है, तुम्हारी जर्नी अभी स्टार्ट होगी यार। तुम्हारा तो मेजर जो चीज है ना वो स्टार्ट होगा। तो वो एक बड़े भाई वाला कंसर्न रहता है मेरा तुम लोगों को लेके कि मेरे बच्चे हैं, तो आई एम वेरी पजेसिव फॉर दैट थिंग कि ये मेरा प्लेटफॉर्म है, ये मैंने बनाया है, ये मेरे बच्चे हैं, मेरे भाई बहन की तरह है, इनके साथ कुछ गलत ना हो जाए। कोई किसी के लिए पर्सनल नहीं है। बस एक कंसर्न ये रहता है कि इनका सिलेक्शन हो जाए। यहाँ पे भी है, अभी ऋतिक भी है। ऋतिक भी पुराना स्टूडेंट और अभिषेक भी है। पहले अभिषेक से बात करेंगे और फिर ऋतिक से बात करेंगे। ऋतिक जब तक तू रेस्ट कर, तेरा गला खराब है। ठीक है ऋतिक? तो यस सर। तो तू सुन लेना, सुनता रहना, और फिर बताना अपना पॉइंटर, जब तक तू जुड़ा था तब से लेके जर्नी कैसी रही, और SSB की जर्नी तेरी कैसी रही। अभिषेक, आवाज आ रही है बेटा? कपिल, यस सर। अब तू बता। इसका यूट्यूब पे मैंने भाई द वे वीडियो भी डाला है। स्मार्ट लग रहा है यार तू, फोटो में तो बढ़िया लग रहा है, एकदम जीसी लग रहा है, जी। थैंक यू सर। सर सिंपल बात है। हेलो एवरीवन। फर्स्ट ऑफ ऑल एक ही चीज बताना चाहता हूँ कि सीडीएस टफ नहीं है। काफी लोग जैसे मेरे साथ वाले, और सर जैसे आपने कॉल किया था देन डे टाइम मैं भी एक बंदे को समझा रहा था, रो रहा था। टफ कुछ नहीं होता, बस टफ है तुम्हारी इमेजिनेशन। आज नहीं निकला तो कल निकलेगा, कल नहीं निकलेगा परसों निकलेगा, वही बात है। सेकंड चीज, आपको कंटेंट अनलिमिटेड नहीं रखने, डाटा कलेक्टर नहीं रखना, क्योंकि ऑनलाइन एजुकेशन इज द बेस्ट। बट ऑनलाइन एजुकेशन में ये खराब हो गया कि पीडब्ल्यू का भी देख ले और सर का भी देख ले, और सर भी आ रहे हैं आजकल ब्रांडेड बंदे जो 3 बार सिलेक्टेड है पर उनको कुछ आता नहीं हो, उनका भी देख लो। और लास्ट में रिजल्ट जो आएगा वो एक्सेप्ट करना पड़ेगा, फिर रोकर मुझे कॉल करेंगे। तो ये चीज़ है सर। फर्स्ट ऑफ ऑल पीडीएफ डाटा कलेक्टर मत बनो। मेरा वाला पॉइंट मार दिया तूने। ठीक। हाँ। एंड सेकंड चीज, क्योंकि सर जो मैं बता रहा हूँ वो मैंने गलतियां की है, बट वो ठीक है, मैं सही टाइम पे सुधर गया। एंड सेकंड चीज, आज के टाइम में मैं मानता हूँ किसी के पास भाई क्लास ज्वाइन करने के लिए पैसे नहीं होते, पर सर ने मुझे फ्री में इनरोल किया था। सर को चाहिए रिजल्ट, पर सर को रिजल्ट चाहिए तो आपका काम है ना। आप उस टाइम तो ऐसे कहते हो कि हाँ हाँ मेरे पास पैसे नहीं है, आई विल पे व्हेन आई विल ज्वाइन द अकेडमी। बट तू ऐसे कि कोई भी बंदा हो उस टाइम तो रो रो के कर लेते हैं, बट मेहनत जब करते हैं तो वो रो रो के नहीं हो पाती। सेकेंड चीज, कंटेंट क्या होना चाहिए सही आज के टाइम में। इतना कंटेंट हो चुका है, उसके अंदर क्या है, इफ यू वांट टू क्रैक द एसएसबी
इफ यू वांट टू क्रैक द CAPF, तो CAPF में पेपर 2 आता है। तो CAPF पेपर 2 का अच्छा कंटेंट देखो कहीं भी, मैं आज भी पढ़ता हूँ CAPF पेपर 2 का कंटेंट, वो आपको CDS की प्रिपरेशन में कहीं काम नहीं आएगा, बट SSB में काम आ जाएगा और CAPF पेपर 2 में काम आ जाएगा। ओरली मेहनत करो। सेकंड चीज, जियोग्राफी। जियोग्राफी के लिए सिंपल बात है, अभी आपके पास टाइम है 7 मंथ। मैंने मेरी जर्नी 7 मंथ वाले प्रिपरेशन से ही की थी, और आज दूसरा पेपर भी निकला है, तो आई डोंट नो मतलब मैंने कितनी तैयारी की है। इस CDS के लिए मैंने कुछ तैयारी नहीं की थी, तो भी मेरे IMA में मतलब सर को मैंने स्कोर बताया था और सर ने बोला एक ही बात, वाओ, ये एक चीज सुनना मतलब बड़ी बात होती है। मैथ के अंदर भी 40 है और इंग्लिश के अंदर 86। सर एक चीज और है जो हम्म पहले इंटरव्यू में भी बोला था मैंने, हम्म कि बच्चे GK में बहुत ज्यादा फोकस रखते हैं, इंग्लिश में नहीं रखते हैं। हम्म ये गलत चीज है। इफ यू वांट टू क्रैक CDS स्पेशली, तो हम्म आपको इंग्लिश को 6 घंटे देने पड़ेंगे, तो देने पड़ेंगे। न्यूज़पेपर पढ़ो, और नीतू सिंह मैम के जैसे बुक आती है वॉल्यूम मेरे वन, पास, वो थी वॉल्यूम वन। वॉल्यूम 1, या वॉल्यूम 1 पढ़ो। वोकेब की स्पेशल कोई बुक है, अब ब्लैक बुक ये तो मतलब क्या जाना, ये SSC वालों के लिए है। आप KD पब्लिकेशन में जो बुक है, और सर जो देते हैं इतना इनफ है, इतना भी नहीं कर पाते। एंड सेकंड चीज, प्रैक्टिस के लिए जैसे कई बंदों की रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन गलत खराब होती है, और वो न्यूज़पेपर नहीं पढ़ते हैं, तो उनके लिए एक रामबाण है। एक दो बुक आती है न्यून पब्लिकेशन की, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन बुक, अरे क्योंकि सर मेरी आदत नहीं थी। कल मैंने इनको 5 किताबें लिखवाई हैं, वॉल्यूम 1 भी थी उनमें से, याद आई थिंक यहाँ पे अंशिका है, नई है, सबसे नई स्टूडेंट अंशिका है। अंशिका वो वाली बुक थी ना, मैंने बताया था ये वाली बुक लेनी है। अंशिका, हाँ अंशिका, सर, बताया था। कल मैंने किताबें, अब जो कंटेंट मैं तुम्हें 5 बता रहा बजे। हूँ, ये जो तुम्हारे सामने बच्चे आज बोल रहे हैं ना, ये वही बच्चे हैं जिन्होंने जिन्होंने वो चीजें फॉलो करी हैं, तब जाके इनके पेपर निकले हैं। ठीक है, अगर तुम मेरे को एक्स सपोर्ट दोगे तो मैं तुम्हें X³ सपोर्ट देने को रेडी हूँ। बस तुम्हारा वो X सपोर्ट आना चाहिए मेरे तरफ से। ठीक है, इतनी सी उम्मीद रखता हूँ मैं आपसे। हाँ भाई, अब तू बता। या एंड सेकंड चीज, GS को भी ऐसे छोड़ना नहीं है कि 20 नंबर भी ना आ सके। पहले तो प्रायोरिटी रखो आप साइंस के अंदर, बायोलॉजी, केमिस्ट्री एंड फिजिक्स, उसको इतनी अच्छे से करना है। और बुक का नाम है, आप सोच रहे हो कि NCERT सीधा पढ़ ले, सीधा नहीं है। पहले सर का कोर्स करो बढ़िया वाला, उसके नोट्स रिवाइज करो। और एक बुक आती है इंसाइक्लोपीडिया ऑफ साइंस, सर आपको पता ही है, हम्म और सर ने प्रिपरेशन की थी तो इसी बुक से की थी। तो ये बुक आती है, लगेगी मतलब थोड़ी मोटी लगेगी, बट वही है, नॉर्मल आप पढ़ोगे ना तो आपको कुछ नहीं लगेगी। और सिंपल बात है, स्टिक नोट्स आते हैं ना, स्टिक नोट्स पे जो भी आपको नहीं आता वो आप अपने सामने इन फ्रंट ऑफ यू रखो, यू कैन डू एनीथिंग, ओके। एंड सेकंड चीज, अपनी कनेक्टिविटी रखो लोगों के साथ जो सिलेक्टेड है, नॉट डिससेलेक्टेड। जो मैं मेरी खुद की बताता हूँ, मेरे पास ऐसे ऐसे बंदे NDA के रिकमेंडेड, CDS OTS से रिकमेंडेड बंदों से मैं बात करता हूँ। क्यों? क्योंकि मुझे पहुंचना है उधर। क्योंकि पहले मैं रखता था ओनली पेपर का, अब मुझे पता है मैं पेपर कर सकता हूँ, तो मैं SSB वाले बंदों से कनेक्ट रहता हूँ और बातें करता रहता हूँ इंग्लिश में। एंड जितना मुझसे हो सके GD पे बात करते रहता हूँ, जो भी टॉपिक है। तो ये, और सेकंड चीज, जियोग्राफी। जियोग्राफी के अंदर आपको क्या करना है, 6 टू लेके 12 तक बोलते हैं, बट ऐसा कुछ नहीं करना है। CDS करना है तो नॉर्मल 12 और 11 इनकी स्पेसिफिक आती है, सर बता देंगे कौन सी है। और सर का जो भी आएगा कंटेंट वो कर लेना, और किसी का मत उठाओ। बस ये चीज है, रिपीट कर रहा हूँ, और किसी का कंटेंट मत उठाओ। क्योंकि एक चीज बता रहा हूँ, कंटेंट सबका सेम है, क्योंकि वही NCERT वो पढ़ाएंगे, वो दिक्कत कहाँ आती है समझाने में, सर कैसा समझाते हैं, PW वाला कैसे समझाते हैं, या फिर और कोई ब्रांच वाला, कोई भी इंस्टीट्यूट वाला कैसा समझाता है। आज के टाइम में सर CDS जर्नी है, तो वो इतना फेमस हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि कंटेंट सेम है सर। मैंने एग्जाम के सेंटर में CDS जर्नी के बंदे मिले थे, उनका भी नहीं हुआ, तो मैंने उनका पूछो कि आपके सर क्या पढ़ाते हैं, तो सर वो उन्होंने बोला NCERT पढ़ाते हैं। मैंने कहा भाई NCERT पढ़ने के लिए तू 6,000 रुपये दे रहा है, तो तू NCERT घर पे भी पढ़ सकता था। कि सर पता नहीं। और आज के टाइम में महामैराथन, ये लास्ट का पॉइंट तो इतना है कि ये महामैराथन के टाइम में ऐसा लगता है कि न देखूं तो मर जाऊं, और देख लिया तो मर ही जाएगा वैसे भी। ठीक है, 7-7 घंटे की महामैराथन कोई उस बंदे के लिए होती है जिसको मतलब जो कर चुका है, 90% सब कुछ आता है। इसने सब कर लिया, वो कह रहा है चल फ्री बैठा हूँ जल्दी देख लेता हूँ। अब एक हाँ, बात और बता। वो भी ट्रेन में करते रहो, ट्रेवलिंग में। हाँ, मुझे एक चीज बता, चल थोड़ा सा बीच में काट रहा हूँ, सॉरी यार। एक चीज बता, श्योर श्योर।
ऐसा बच्चा जिसने कुछ नहीं पढ़ाई करी, ठीक है, जिसने हाँ हाँ किताबें उठा के नहीं देखी, जैसे ये चश्मे वाला लड़का दिख रहा है शिवांशु, ये कुछ नहीं पढ़ता, ये हाँ मेरे, हाँ, इसको जानता हूँ। तो ये कुछ नहीं पढ़ता है, मेरे साथ है, मुझे पूरा इसका पता है। हम्म, अगर मान ले कोई बच्चा, लेटर सपोज XYZ, शिवांशु का तो बस एक एग्जांपल दे रहा था, जिसने कुछ किताब नहीं पढ़ी, पूरे 6 महीने हाँ एकदम हाँ में काट दिए, और अगर वो बच्चा यूट्यूब पे 10 दिन जाके कोई ऑनलाइन, वैसे बहुत सारे, चाहे मैं नाम नहीं लूंगा यहाँ पे, कंट्रोवर्सी हो जाएगी, तुझे पता है मैं सब जगह काम कर चुका हूँ, ठीक है, कि वो मैराथन कर रहा है 10 घंटे लगातार, ये कर लिया तो सब हो जाएगा, थंबनेल ऐसा बना देंगे भाई साहब, बंदे को देख के पगला जाए बंदा, अरे यार ये मिस नहीं होना चाहिए कैसे भी करके, और उसमें से एक भी सवाल नहीं फंसता, है ना? तो क्या वो मैराथन काम की है जो 10-10 घंटे की है? तुझे क्या लगता है? तो मैराथन शुरू में कोई काम नहीं आती। मैराथन यदि करना है तो आपको मैंने पहले इंटरव्यू में बताया था कि मैंने पीडीएफ के थ्रू की थी, आधे घंटे में पूरी मैराथन हो जाती है। वो हम्म। भी जब होगी, अब सपोज सर आप जैसे मैथ्स का लेवल है मेरा, हम्म। आज इतना टफ आया था, तब भी मेरे 40 नंबर है। क्यों? मैंने सीजे लेवल के क्वेश्चन मिलाए, और आपको फर्स्ट इंटरव्यू में बताया था हम्म। कि कम से कम 1000 क्वेश्चन एक चैप्टर के मैंने मिलाए हुए हैं, तो बिल्कुल। मुझे वापस देखना नहीं पड़ रहा। और मैराथन जो यहाँ आती है ना, वो मेरे क्वेश्चन से ऐसे लगते हैं कि इसमें ये आंसर, इसमें ये आंसर है और इसमें ये आंसर है। हाँ। बट एज ए बिगिनर के लिए मैराथन मुझे नहीं लगता कि देखना चाहिए। आप एक अच्छा कोर्स कीजिए कहीं से भी, और उनके नोट्स मल्टीपल रिवीजन करो, और स्टिक नोट्स रिवीजन करो, और जो सेपरेट जो बुक्स होती है, क्योंकि आज के टाइम में इतनी मार्केट में बुक हो गई है कि अब सर सिंपल बात है, पॉलिटी में 9 या 10 क्वेश्चन आते हैं, वो अपने नोट्स से भी क्लियर हो सकते हैं। बट लोग आई एम लक्ष्मीकांत भी पढ़ते हैं टाइम, और आई एम लक्ष्मीकांत में भी क्या पढ़ना है वो भी बड़ी बात है। सबसे बड़ी बात तो क्या है, यूपीएससी के अंदर क्या छोड़ना है क्या पढ़ना है, पहली बात तो ये है। सही बात। तो ये तो कौन बताता है? जो पेड कोर्स में आप जहाँ भी इनरोल्ड हो, वो टीचर बताने का है। और वही बात है, आपने नोट्स को रिवीजन पे रिवीजन, रिवीजन पे रिवीजन करते रहो। और सेकंड चीज, मैं हिंदी मीडियम बैकग्राउंड का बंदा हूँ, तो मैं क्रैक कर सकता हूँ, और मैंने पूरा पेपर इंग्लिश में दिया है, तो मेरी मेहनत थोड़ी ज्यादा लगेगी, वो सिंपल बात है, क्योंकि इंग्लिश में कैचअप करना पड़ेगा हर चीज। तो कभी कभी रोना भी आए ना, तो एक कोने में जाके रो लेना, कोई दिक्कत नहीं है, पर करना है, ठीक है। दिया भाई। और ज्योग्राफी के अंदर आपका 11th 12th वाला हो गया। पॉलिटी के अंदर यदि लक्ष्मीकांत पढ़ना चाहते हो, तो उसमें भी क्या पढ़ना है, जो नोट्स से कवर्ड है वो चीजें पढ़नी है। एंड सेकंड एंड थर्ड चीज, नो शॉर्टकट। सर सिंपल बात है, हिस्ट्री कोई नहीं पढ़ के जाता, पर अब की बार आपने देखा था। इकोनॉमिक्स कोई भी नहीं पढ़ के जाता, अब की बार देख लिया। पॉलिटी सब पढ़ के जाते हैं, अब की बार हाल देख लिया। साइंस में क्या पढ़ना है वो भी नहीं पता। तो ये चीज सिंपल बात है, मैंने कहाँ एक से क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है। एक बात बता, मैंने ये बात बोली थी ना कि इस बार जीके में खेल हो जाएगा, पढ़ लो, बोली वो थी तो कि हाँ, हाँ सर वो तो होगा। मैंने पर बोला अब था, की बार सर देख लेना, इंग्लिश में खेल होगा। मैंने चिल्ला चिल्ला के बोला था कि सीडीएस के अंदर इस बार पेपर में गेम होने वाला है, पढ़ लो, क्योंकि सिविल सर्विस के पेपर में मेथड ऑफ एलिमिनेशन काम नहीं करा था बहुत बार। ठीक है, तो मैंने कहा या भाई, ने इतने पेपर दिए हैं, इतनी बार पास किया, तो अपने को पता है ना सिस्टम खराब हो सकता है, तो मैंने पहले से बच्चों को बता दिया था कि भैया अपना सुधर जाओ, देख लो, पढ़ लो, बेसिक्स क्लियर कर लो। जिस बच्चे ने बात मानी, तुम लोगों ने समझ में आ गई, तुम्हारा निकल गया। जिसने नहीं मानी, यार देखो, जो पढ़ नहीं रहा उसका तो नहीं होगा, देखो सिंपल सी बात है, दिस इज द फैक्ट ऑफ मैटर ऑफ फैक्ट, कि यार जो बच्चा नहीं पढ़ रहा उसका जीवन में कभी कोई सिलेक्शन नहीं होगा, पर जो बच्चा पढ़ रहा है ना, आज के जमाने में इतना डिस्ट्रैक्शन है ना यूट्यूब पे और सोशल मीडिया पे, मेरा रोज का काम है यूट्यूब सोशल मीडिया पे, मैंने ऑनलाइन इस बिजनेस। चीज पे सर एक मैं पॉइंट जोड़ना चाहता हूँ कि स्ट्रेटजी वाले वीडियो से अच्छा अपनी स्ट्रेटजी बनाओ यार, हाँ, वो और बात है। अपनी खुद की बनाओ ना, दूसरे की कॉपी क्या मारोगे? वो आपको बता रहा है कि आपको सुबह कितने बजे जगना है, रात को कितने बजे सोना है, लो मैंने लिटरली ये देखे हैं यूट्यूब पे, आइडियल रूटीन फॉर डिफेंस एस्पिरेंट्स। अबे भाई, तेरे से खुद हम्म। फॉलो नहीं होता, तेरे से खुद फॉलो नहीं हो रहा, ठीक है, तो तू क्या दूसरों को ज्ञान दे रहा, फिर देता फिर रहा है, तो वो वाली बात है। तो ये सारी चीजें नहीं देखनी है, बहुत प्रैक्टिकल तैयारी करनी है। अगर मैं मान रहा हूँ अंशिका का अलग है सिस्टम, तो कुणाल का अलग है, खनक का अलग है, माधवी का अलग है, हर बच्चे का सिस्टम बेटा अलग है। एवरी वन ऑफ यू इज ए यूनिक इंडिविजुअल, यूनिक पर्सनैलिटी, यूनिक क्वालिटीज है सबकी। तुम्हारा, मैंने सबको बोल रखा है इंडिविजुअल स्टडी प्लान, जब तुम्हें मेरे से बात करनी है मेरे से बात करो, मेरे साथ बैठो, मीटिंग लगाओ और अपना ले लो, सर मेरा ये वीक पॉइंट है, ये स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, इस हिसाब से वैसे मैं बना के दे दूंगा। तो यही सारी चीजें, आई होप तुम्हारे को इस सेशन से काफी सारी चीजें मिली। और कोई चीज है जो तू बोलना चाहता है? और डिफेंस एग्जाम मास्टर का कितना रोल रहा ओवरऑल आपके विकास में या आपके सिलेक्शन में?
प्रचार कर लेता हूँ थोड़ा सर वो सा। तो देखो, वो तो मैं जब ज्वाइनिंग लूंगा ना सर, तब चिल्ला चिल्ला के बोलूंगा। अभी तो यही है कि इस प्लेटफॉर्म पे आया हूँ तो कुछ ना कुछ तो रोल होगा ना। सिंपल बात ये है। तो जस्ट फोकस ऑन योर सेल्फ एंड डेली रूटीन रखो, तो एक आइडियल रखो ना। तो वो ये जिसमें रनिंग हो, पढ़ाई हो, हम्म। और चैटिंग वेटिंग कम हो, बस वो बात है। और सिंपल बात है। पीआईक्यूज लास्ट में लोग पीआईक्यूज लास्ट में करते हैं, बट ऐसे रखो पीआईक्यूज की बुक साथ में रखो। जैसे ही चैप्टर क्लियर किया या बायो एक बार की, बायो की एक एक बार पीआईक्यूज कर लो। ऐसे आपके पीआईक्यूज कम से कम 3 या 4 बार हो जाएंगे, और सर भी करा देंगे। तो कम से कम 5 या 6 बार आप जब तक पीआईक्यूज नहीं करते ना, तब तक यूपीएससी। एक चीज है, यूपीएससी अनप्रेडिक्टेबल और है। तो अभी 7 मंथ है ना, तो अभी एक गेम और ऐसा होगा कि तुम चाहे जीके पढ़ के जाओ या इंग्लिश पढ़ के जाओ, जो बंदा कॉम्प्रिहेंसिवली पढ़ के जाएगा अब की बार, वो ही बंदा कर पाएगा। और अब की बार इंग्लिश इतनी टफ आने वाली है ना, मैं लिख हम्म। के दे रहा हूँ। अब की बार सर सिनोनिम्स आए थे कि मुझे ऐसा लगा कि मेरे देखा हुआ ही नहीं, इतना पढ़ा हुआ है मेरा नहीं देखा हुआ है। तो मेरा ऐसा हाल था। तो अब आप सोच लो, 60 60 नंबर आ रहे हैं, तो 60 कहते कि बिग बिग है मार्क्स। नो, 80+ जब तक नंबर नहीं आते, तब तक हम्म। तुम्हारा कुछ नहीं है। और सर काफी बंदे मैंने ऐसे देखे हैं जो हम्म। न्यूज़पेपर, ओनली न्यूज़पेपर से पूरा सीडीएस के पेपर में 80+ ला सकते हैं। तो सबकी इंडिविजुअल होती है। मैं किताबें पढ़ के लेके आया हूँ, तो कोई न्यूज़पेपर, ओनली न्यूज़पेपर पढ़ के 2 घंटा न्यूज़पेपर पढ़ो, पूरी सीडीएस की इंग्लिश क्लियर कर दो, ये भी होता है। तो सबका अलग अलग सिस्टम रहता है। यदि आपने शुरू की है, तो नॉर्मल आप है ना, जो पहला वीडियो है मेरा, वो देख सकते हो, क्योंकि उसमें एकदम अच्छे तरीके से मैंने पूरा एक्सप्लेन करके बताया है कहाँ मैं से कितना पढ़े। वो वाली वीडियो का लिंक पे डाल दूंगा सब बच्चों के लिए, वो दोबारा से देख लेना अभिषेक वाली। और कपिल एक चीज बता यार, तेरे को भी चमकाया गया था मेरे द्वारा ना। या कितनी बार सर वो तो चमका। है ना, हीरे को चमकाते हैं। वो तो तराशने वाला काम तो आपका है, देखो सर। नहीं भाई देखो, जो भी बच्चा सेलेक्ट हो रहा है चमकाया तो मैंने सबको है। इसको उस दिन मैंने कुछ बोल दिया था, बोला सर अभी नहीं बताऊंगा, मैं आपको बाद में बताऊंगा। मैंने कहा क्या फालतू के काम करता रहता है तू, पढ़ाई वढ़ाई कर। हाँ हाँ, सिंपल भाई वो सिंपल ये है कि मैं सर से पहली बार मुलाकात हुई, तो मैंने सोचा वही चीज से थी सर, कि सीडी जर्नी का भी कोर्स ले लूं, पीडब्ल्यू का भी ले लूं, और सर का भी ले लूं। वो सिस्टम था मेरे साथ। मैं कहा घाट घाट का पानी पिया है सर मैंने, वो बात हो गई। तो उस टाइम सर टाइम था, तो मैंने आपको मैसेज किया। फिर आपने कहा कि चल बात कर मुझसे, कॉल मी। तो मैं सर को बात किया, सर ने कहा कि, मैंने कहा सर फ्री में जोड़ दोगे क्या? तो सर ने कहा कि यार तुम सीरियस बच्चे क्यों नहीं आते। मैंने कहा ठीक है ठीक है। मैं सर आपसे बाद में बात करता हूँ। फिर जब मैंने बात की ना, तब मैं पेपर क्लियर होने के बाद की थी मैंने। हम्म। तो सर को लगा हाँ रियल में स्प्रिंट है। तो उस चीज के चक्कर में, हाँ तो तो यार। वो है। सर कुछ भी बोल रहे हैं, कभी कभी दिल में लग जाता है, पर है ना उस पर वर्क करो। सर कैसे बोलते रहते हैं, पर सर भी कुछ ना कुछ देख के बोलते हैं। एंड सेकंड चीज, आप अपने आप पे काम करो, एंड प्रैक्टिस ज्यादा करो। बस ऐसा नहीं थ्योरी पढ़ ही रहे हो, प्रैक्टिस ज्यादा करो, एमसीक्यू ज्यादा करो। और और कुछ नहीं है सर, इतना ही ठीक। चल यार, थैंक यू भाई। भगवान करे तू जल्दी अफसर अफसर बने, भाई का नाम रोशन करे। फिर हम तेरी पीओपी में या जाए। श्योर सर। आई है मैं। सर वो एसएसबी वाला देख रहा मैसेज हूँ मैं, रात को आपको अपडेट करता हूँ। मैसेज कर दियो मुझे, ठीक है। उसका अभी ओके यार ओके सर। आधी कहानी चालू हुई है, अभी तो करना है आगे का कार्यक्रम। ठीक है, मेरे को मैसेज या कर, फिर मैं जय। करूँ। चल जय हिंद। ओके ओके बाय शिवांशु। चल, शिवांशु को बाय बोल रहा है बेचारा। शिवांशु की फटी पड़ी है भाई। शिवांशु कह रहा है ओके। चलो, ऋतिक यहाँ पे है। ऋतिक है अपना एक और बच्चा जो कि पेपर पास कर चुका है बहुत बार। ऋतिक, अब तू बता, कैसा लग रहा है, क्या बोलना चाहेगा अपने भाई और बहनों को, जो कि अभी इस जर्नी में कुछ बच्चे हैं जो पिछले वाले बैच के हैं, कुछ बच्चे जो बिल्कुल फ्रेशली आए हैं, उनको तू क्या बोलना चाहेगा? हाउ वाज योर एक्सपीरियंस एग्जाम को लेके, इस सब को लेके कैसा रहा तेरा सिस्टम सारा? सर पहले तो मेरे को बताओ मेरी आवाज क्लियर आ रही है कि नहीं आ रही, मुझे ये जानना है, क्योंकि मेरे हाँ को थोड़ा ठीक है, गला आ रही खराब है है। आ रही है। तो आ रही है, ठीक है। मैनेज कर लेंगे हम। पहली चीज तो मैं आपको, ठीक है, पहली चीज तो मैं सबको ये बोलूंगा, शिवम सर आई नो बहुत बार आपको बोलते होंगे, ठीक है, जो बच्चा जॉब कर सकता है जॉब स्टार्ट कर दो, ठीक है। इसके मैं कुछ पॉइंट्स आपको बता देता हूँ। पहला एसएसबी के रिलेटेड, आप जाते हो वहां पे, ठीक है, इंटरव्यूइंग ऑफिसर के सामने, वहां पे मैं आता हूँ, जस्ट एग्जांपल देता हूँ आपको, ठीक है। मैं 21 ईयर्स ओल्ड हूँ विद 12 मंथ्स ऑफ कॉर्पोरेट एक्सपीरियंस। करंटली मैं अपनी पोजीशन बताऊं तो मैं एकेडमिक मैनेजर हूँ आईटी कानपुर के साथ में, ठीक है। वहां पे कोई A to Z बंदा आता है जो मुझसे भी शायद छोटा होगा, भी 21 का ही होगा, बड़ा होगा। आप नॉन जॉब प्रोफाइल के साथ आते हो, पता है।
पहली चीज परसेप्शन क्या आ जाएगा कि जो आप अगर गए आप इरिस्पॉन्सिबल हो, पहला परसेप्शन वो ये कैच करेगा ही करेगा, ठीक है। सेकेंड चीज, आप जहां इंप्रेस कर सकते थे आप वो मौका गवा चुके हो, ठीक है। अब वो बंदा कहाँ घसीटेगा आपको? आपके फैमिली मैटर्स में, क्योंकि उसके लिए आपने पॉइंट नहीं छोड़ा वर्किंग प्लेस का। पहली चीज ये। सेकेंड चीज, मेरे 4 बार सीडीएस निकाला मैंने बैक टू बैक विथ इंप्रूवमेंट ऑफ स्कोर, ठीक है। रीजन क्या था कि मेरे ऊपर मेंटल प्रेशर नहीं था, सबसे बड़ी चीज ये थी, मैं पहले से ही कहीं ना कहीं कर रहा हूँ, ठीक है। दिक्कत क्या आती है कि डेस्परेशन आ जाती है जब आप कुछ नहीं कर रहे हो, तो कहीं भी आपके लिए एग्जाम ही एग्जाम है। और अगर आप ये बहाना मार के बैठे हो कि मैं पूरा दिन मिलता है मुझे पढ़ने के लिए, जॉब में जाऊंगा तो कहाँ मिलेगा। देखो दोस्त, एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ, जब भी चीज ज्यादा होगी वेस्ट होगी, ये बात हमेशा याद रखना। जब भी चीज लिमिटेड होगी एफिशिएंटली यूज होगी, ठीक है। टाइम ज्यादा है तुम वेस्ट कर दोगे, कोई भी ऐसा नहीं है जो बोल दे नहीं मैं वेस्ट नहीं करता, रियलिटी आप सबको पता है। आपको देखने मैं नहीं आ रहा हूँ, आपको देखने शिवम सर नहीं आएंगे। शिवम सर को आप कहानी सुना दोगे, हाँ सर इतना पढ़ा है, डीप इनसाइड आप जानते हो आप क्या कर रहे थे। टाइम लिमिटेड होगा, आप मैनेज करोगे उस टाइम को, ठीक है। थर्ड सिनेरियो जो थोड़ा सा बिटर है, कंट्रोवर्सी हो सकता है, ठीक है। अगर बाय चांस मानते हैं आप 24 एज क्रॉस कर दो, इवन आपका कहीं सिलेक्शन नहीं हुआ, ठीक है, उसमें आप फिर स्टार्ट करोगे और आपके जो दोस्त 20 साल की उम्र में कॉलेज छोड़ चुके थे वो आपसे 4 साल प्लस का एक्सपीरियंस लेके जाएंगे। फिर राइट। क्या होगा? सेल्फ डाउट। हाँ ऋतिक कोई आवाज। ऐसा नहीं है जो ये बोल दे मेरे साथ नहीं होगा। अभी आ रही है सर? हाँ अभी आ रही है, कूल है। कोई ऐसा नहीं है बंदा जो बोल दे मेरे साथ नहीं होगा, सबके साथ होना ही होना है। पहली चीज आपकी ये कटी। सेकेंड चीज मैं आपको बोलता हूँ, अगर आप सही में सीरियस अटेम्प्ट दे रहे हो, आपको 2 पेपर्स को बहुत क्लोजली मॉनिटर करना होगा, सीएससी एंड सीएपीएफ को। मैं ये नहीं कह रहा प्रिपरेशन कर लो, उनका पेपर कैसा आया था वो आपको पता होना चाहिए। सीडीएस की जीके का सर ने बोला कठिन आएगी, सर ने वॉर्न किया होगा क्योंकि सर को पता है सीएससी का पेपर धुआंधार था, कट ऑफ आई गई। सीएपीएफ का पेपर धुआंधार था, कट ऑफ आएगी। अगर तुम ये एक्सपेक्ट कर रहे थे सीडीएस का पेपर धुआंधार आया कट ऑफ नीचे जाएगी, तो दोस्त ऑर्गेनाइजेशन एक ही थी, यूपीएससी, ठीक है। वो अगर 2 पेपर में कट ऑफ आई गया, तीसरे में कट ऑफ लो नहीं करेगा, ठीक है। तो ये मत बोलना कि यार इतना हार्ड पेपर था, इतना वो था, ये था। गलती आपने करी, आपने पैटर्न नोटिस नहीं किया और सर की वार्निंग को आपने इग्नोर कर दिया कि पेपर हार्ड आएगा पढ़ लो, ठीक है। थर्ड पॉइंट या फोर्थ पॉइंट मैं आपसे बोलूंगा, जब भी आप पेपर अटेम्प्ट करो ना, सिंपल काम माइंड, शांति से लंबी लंबी सांसें लो, पहले पेपर को पढ़ लो। बंदे क्या करते हैं, मैंने खुद देखा, मैं एग्जामिनेशन हॉल में गया था, मैंने 40 मिनट में पेपर निपटा दिया इंग्लिश का, 80 नंबर है मेरे इंग्लिश में, ठीक है। मैंने क्या करा, पूरा पेपर खोल लिया, अच्छा ये आया ये आया ये आया ये आया ये आया, अब ये करूंगा वो करूंगा ये करूंगा। बंदे क्या करते हैं, पेपर आते ही खोल के पहले क्वेश्चन पे लग जाएंगे, आगे क्या आया क्या नहीं पता नहीं, पहला क्वेश्चन नहीं आया आगे क्वेश्चन गए, कॉन्फिडेंस गया आपके दिमाग का, ठीक है। सेकेंड चीज, अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है उसको भाई स्किप मार दो, 1 मिनट से ज्यादा टाइम वेस्ट मत कर। अगर आपने करा, आपने उसका भी टाइम गवाया, आने वाले क्वेश्चन का भी टाइम गवा दिया, तो ये एक स्ट्रेटेजी है, सिंपल सी बात है। बाकी शिवम सर हैं, शिवम सर आपको प्लान बताते रहेंगे पूरा, और मैं जानता हूँ वो बताते भी होंगे, लेकिन उस प्लान को फॉलो करना वो आपके ऊपर होता है प्रॉपर तरीके से। सर आपको हथियार चलाना कैसे वो बता देंगे, उसको कब कहाँ कैसे चलाना है वो आपको खुद सीखना पड़ेगा, वो आपको कोई नहीं सिखा सकता, ठीक है। बाकी किसी को कुछ पूछना हो तो पूछ लो। आई थिंक काफी सारी चीजें इसमें तूने कवर कर दी, और और कट टू कट बातें करी। अब ये अंतर होता है, अभिषेक भी आया था, अब अभिषेक जो है वो छोटा है, एज में ऋतिक से छोटा है, उसने भी कट टू कट बातें करी। और ऋतिक ने जो बात करी, ऋतिक को 1 साल हो गया, पहले एक्स्ट्रा मार्क्स में था, अनफॉर्चुनेटली मिलने भी आया हुआ है। ये बच्चे मिलने भी आते रहते हैं मेरे से जब इनको समय मिलता है, और अच्छा लगता है कि अपने बच्चे जब ग्रो करते हैं ना लाइफ में, कि चल यार बच्चा है अपना पैर पे खड़ा हो गया। एसएसबी इज अ पर्सनैलिटी बेस्ड सिलेक्शन सिस्टम। मैं जितने भी एग्जाम पास किया सारे जॉब में रह के किया। तुम्हें लग रहा है कि तुम घर बैठ के गैप लेके ब्रेक लेके तैयारी कर लोगे, फाइनल ईयर अपीयरिंग है तो बहुत अच्छी बात है, उसी में निकाल दो, खत्म कर दो कहानी। या अगर बैक गैप ले रहे हो तो 6 महीने का गैप ले लो, पर फ्रीलांसिंग करो या कुछ भी करो, पैसे जरूर कमाओ, उससे क्या होगा, सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी बढ़ेगी, ठीक है। और ये बच्चों को इनको समझ में आ चुकी है ये चीज, ये लोग टाइम वेस्ट नहीं कर रहे हैं, एकदम कट टू कट चीजें हैं जो मेरे बच्चे निकालते जाते हैं, और इसी वजह से मेरे बच्चों के एग्जाम निकल जाते हैं
पहली 1 गो में अगर एक बार में वो बच्चा रह गया तो उसका दूसरे में, क्योंकि यार ये क्लास 1 गजेटेड ऑफिसर की एंट्री है, तुम जवान भर्ती में नहीं जा रहे हो कि दौड़ मार दी, छोटा मोटा एग्जाम है। यूपीएससी एग्जाम ले रही है, उसके बाद सर्विस सिलेक्शन बोर्ड का इंटरव्यू है, आपको वो क्रैक करना है। आपकी पर्सनैलिटी अच्छी होनी चाहिए, आपका कॉन्फिडेंस अच्छा होना चाहिए, आपका नॉलेज बेस एकदम सॉर्टेड होना चाहिए, आपके अंदर टैक्ट होना चाहिए, आपके अंदर पर्सनैलिटी के अच्छे ट्रेट्स होने चाहिए, आपके अंदर करेज होना चाहिए, आपके अंदर पावर ऑफ एक्सप्रेशन अच्छा होना चाहिए। ये सारी चीजें कब आएंगी? जब तैयारी करोगे। उस सब के लिए मैंने पूरे ऑलरेडी एक इकोसिस्टम बना दिया है, जो कि अपना चैनल है, जहाँ पे तुम्हारे को वीकेंड पे ऑफिसर्स भी आते हैं। 36 ऑफिसर्स का ऋतिक पॉडकास्ट हुआ, आई थिंक तूने देख भी लिया होगा सारा, है ना? तो अखिलेश भार्गव सर को ऑलरेडी यस जानता है, सर, देखो एसएसबी में हेल्प करते हैं, है ना? तो उनको मॉक दिया था मैंने, हाँ 37 मिनट्स का मेरा इंटरव्यू हुआ था प्रॉपर। हाँ और सर मैं एक इंसिडेंट बताऊंगा, मेरी बैंड कैसे बजाई उन्होंने वहां पे। हाँ। असल में वो घर पे इंटरव्यू ले रहे थे, मैं मिलने गया था, उन्होंने मुझे बुला रखा था। मैं हम्म रूम में घुसा, उस टाइम पे मेरे भाई का इंटरव्यू ले रहे थे वो, ऑनलाइन। तो उन्होंने मुझे बाहर नहीं बैठने दिया, उन्होंने कहा यहीं बैठ पीछे शांति से। मैं हम्म बैठा रहा, उन्होंने सारे क्वेश्चन पूछे मेरे भाई से, फैमिली के बारे में, ये सब वो सब। ठीक है, तो मैं तैयार करके जो क्वेश्चंस आया था वो क्वेश्चंस तो मेरे भाई से पूछ लिए उन्होंने। तो हाँ मैं समझ गया मुझसे तो दूसरे पूछेंगे। अब मैं हाँ वहां पसीने में तरबतर की, ये तो तैयार करके आया हुआ था। तो हाँ उन्होंने जब मेरे को बिठाया तो उन्होंने बोला पानी वानी पियोगे? मैंने कहा हाँ सर। बोले ठीक है, इंटरव्यू के बाद पी लेना। अभी लंबी लंबी सांसें लो आराम से। मैंने ली। फिर उन्होंने मुझसे पूछा कि सफर में दिक्कत तो नहीं है? मैंने कहा नहीं सर। उसके बाद जो क्वेश्चंस उन्होंने मेरे भाई से पूछे थे, वही क्वेश्चंस उन्होंने मुझसे पूछे, और ये बोल के कि तू जवाब अलग देगा, वो नहीं देगा जो तेरे भाई ने दिए थे। कुछ भी कर, मुझे जवाब अलग चाहिए। मैं 37 मिनट्स में इंटरव्यू कंप्लीट हुआ। उन्होंने बोला कि हाँ ठीक है, मुझे उम्मीद नहीं थी इतने में कर देगा। बट वही चीज थी, मैं ये बता रहा हूँ कि जो एलिमेंट ऑफ सरप्राइज आप बोलते हो ना, हाँ। वो याद करके जाना होता है। मैं रट्टा मार के गया था कि ये मुझसे यही पूछेंगे। अब दिक्कत होगी, उन्होंने किसी और से पूछ लिए वो क्वेश्चन पहले। वही होता है यार। तो अगर उन्होंने मतलब नाम लिया ना भार्गव सर का, तो मुझे याद आ गई वो चीज। हाँ, मतलब सर का यह है कि अभी मेरे को कल सवेरे मैसेज आया, तो मेरे को डांट दिए कि यार शिवम तुम कॉल नहीं उठाते हो। तो मैंने कहा वो न्यूयॉर्क गए हुए थे एंड ही इज नाउ बैक, कि बैच में कितने बच्चे भेजोगे तो उनकी लिस्ट बना के दे दो, एसएसबी वाले बच्चे जाएंगे ना अभी बैच में। तो मैंने कहा सर देता हूँ। तो जब मैं व्हेन आई वाज इन पीडब्ल्यू, तो मैंने 10 बच्चों का इंटरव्यू करवाया था एंड सर इज सो एप्ट एंड कट टू कट, बहुत थोरो प्रोफेशनल है। ही वाज द बोर्ड प्रेसिडेंट ऑफ 19 एसएसबी इलाहाबाद, और मेरे असेसर रहे हैं, खुद 2 बार मेरे इंटरव्यू ऑफिसर थे। एंड देन ऐसा किस्मत का खेल था कि सर बाद में मिल गए, अंकुश के माध्यम से मेरे टच में आ गए, और काफी सिलेक्शंस उन्होंने मुझे दी है, पर्टिकुलरली अगर मैं बात करूं तो। और ही इज अ वेरी टेन्योर्ड ऑफिसर। मैं इसलिए उनके पास बच्चे भेजता हूँ कि वो अवेलेबल रहते हैं। उन्होंने तेरे को कॉल पे भी बताया होगा, अगर तू कभी फंसा होगा ना, तो उन्होंने तेरे को कॉल करके भी समझा दिया होगा। उनका मेरा वाला हिसाब है कि 24 घंटे यस में सर। दिक्कत में है तो बता दो, है ना? और जब पीडब्ल्यू में होता था ना, तो एक बच्चे का जब वो इंटरव्यू ले रहे होते थे ना, वो क्या करते थे, बोले स्क्रीन के पीछे कैमरे के फ्रेम के बाहर सारे बच्चे फर्श पे बैठ जाओ पीछे। 10 बच्चों का इंटरव्यू करवाया था, उसमें एक लड़की थी, वो थी, क्या नाम था उसका, याद नहीं आ रहा यार, और यादव था उसका सरनेम, और वो मेरिट में थी। आई फॉरगॉट कि उसका इंटरव्यू मैंने सर से करवाया था, सर का मैसेज आया कि ये मेरिट में एनडीए की, कि सर इज एन एक्स एनडीए ऑल्सो। ठीक है। सो दिस इज हाउ अ रोल ऑफ अ गुड मेंटोर इज। ठीक है। यू गाइज आर लकी। अब मैं ये नहीं बोल रहा कि मैं बहुत बड़ा फन्ने खाऊं या मुझे सब कुछ आता है, बट यार जितनी मैंने लाइफ में मेहनत करी ना अब तक, मैं जितना भी सीखा हूँ, चाहे मेरे जॉब एक्सपीरियंस से हो, चाहे मेरी पढ़ाई से हो, चाहे मेरा इंटरपर्सनल ट्रेड्स हो, जो भी मैंने सीखी काम कर करके, बच्चों को पढ़ा के, इतने सारे बच्चों को अफसर बना के, वो सारी चीजें मैं देने की कोशिश करता हूँ। हर बैच में मैं कोशिश करता हूँ कुछ इंप्रूवमेंट लेके आऊँ, और वो चीजें सब तुम्हारे पास जाती हैं। अब तुम कितना कैच करते हो, कितना पकड़ते हो, वो तुम्हारे ऊपर है। आई विल पुट अप दिस सेशन ऑन यूट्यूब ऑल्सो। जो भी बच्चे इसको देखेंगे, इसको शेयर कर देना किसी ऐसे बच्चे के साथ जो बेचारा मदद की गुहार लगा रहा है, कहीं फंसा पड़ा है और उसका हो नहीं पा रहा। तो उम्मीद लूज नहीं करनी, होप लूज करने वाला तो गेम है ही नहीं यार। फौजी एस्पिरेंट हो और लगे रहोगे तो सिलेक्शन जरूर होगा। एक बात हमेशा याद रखना, अगर लगे रहोगे तो सिलेक्शन जरूर होगा, मेहनत करोगे तो सिलेक्शन जरूर होगा। अगर एफर्ट नहीं लगाओगे तो घंटा कुछ नहीं होने वाला। जीरो एफर्ट, जीरो रिजल्ट। 100% टू हंड्रेड हाँ परसेंट सर, एक एफर्ट, चीज है, 100% रिजल्ट। शायद ठीक है। आपको याद हो, यही सारी जब चीजें हैं। मैं आया था। ऋतिक, लिंक ब्रेक होगा तो यस रीज्वाइन सर। कर लेना सेम लिंक ठीक है। पे। दिस इज द थिंग। ठीक है। अभी तू रीज्वाइन कर ले, ठीक है बच्चों? तो दिस सेशन विल गो ऑन यूट्यूब। ठीक है लाइक, सर। शेयर एंड सब्सक्राइब आवर यूट्यूब चैनल। Clear this session with as many aspirants as you can. Jai Hind. I'll see you in the uniform soon.